अगर आप दरिया के तेज़ बहाव में गिर गए हैं तो क्या करना चाहिए, यानी फास्ट रिवर करंट में डूब गए हैं तो ऐसी सूरत हाल जो है आम पानी से ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। लेकिन अगर आप ये चंद असूल अपना लें तो आप बच सकते हैं। अगर आप तेज़ बहाव में डूब रहे हैं तो सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, क्योंकि अक्सर लोग खौफ की वजह से बेकाबू होकर पानी के खिलाफ लड़ने की कोशिश करते हैं और इसकी वजह से वो डूब जाते हैं। सांस को काबू में रखें और एक गहरा सांस लें और इसके साथ साथ पानी के बहाव के साथ बहने की कोशिश करें। तिरछा तैरने की कोशिश करें और पानी के बहाव के साथ किसी किनारे पर जाने की कोशिश करें। पाँव नीचे रखने की कोशिश मत करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो पानी के नीचे शाखें हो सकती हैं, जिसकी वजह से अगर आपका पाँव जो है अगर इन शाखों में फंस गया तो ये आपके लिए ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। अगर कोई चीज़ बह रही हो, यानी कोई टायर या कपड़ा या लकड़ी, तो इसको पकड़ लें। ये चीज़ें जो हैं आपको तैरने में मदद करेंगी। अगर आपको आसपास कोई दरख्त या शाख नज़र आ जाती है तो इसको फ़ौरन पकड़ लें, क्योंकि ये आपको बचाने में मदद कर सकती हैं। इसके अलावा आप मदद के लिए शोर मचाएं या हेल्प की भी मदद मांग सकते हैं। अगर आपके आसपास कोई भी फ़र्द मौजूद होगा तो वो आपकी आवाज़ सुनेगा और आपकी मदद कर सकता है। इसी तरह की मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए देखते रहे न्यू प्लस। अपनी राय कमेंट सेक्शन में लाजमी दीजिएगा।